दोस्तों आइए जानते हैं जर्मन शेफर्ड की 3 सबसे ज्यादा पाले जाने वाली डॉग ब्रीड्स। नंबर 1, शॉर्ट हेयर। दोस्तों इस ब्रीड्स को बेचने वाले लोग इन्हें कई नामों से बेचते हैं, जैसे शॉर्ट कोट, स्टॉक कोट और शॉर्ट हेयर, लेकिन कुछ लोग लालच में आपको डुप्लीकेट पपी तक बेच डालते हैं। नंबर 2, मीडियम कोट। दोस्तों कुछ लोग इसे डबल कोट और लॉन्ग कोट के नाम से बेचते हैं, लेकिन ये लॉन्ग कोट नहीं होते, जिससे सेलर आपको मीडियम कोट देकर लॉन्ग कोट के पैसे ले लेते हैं। नंबर 3, लॉन्ग कोट। दोस्तों लॉन्ग कोट को लोग सबसे ज्यादा पालना पसंद करते हैं, जिससे सेलर इन्हें बेचकर लाखों में कमाते हैं, लेकिन कुछ सेलर इसी ब्रीड में सबसे ज्यादा फ्रॉड करते हैं। दोस्तों इन सभी डॉग को सही से पहचानने के लिए कमेंट में पार्ट 2 जरूर लिखें।